देखो वो डरावनी सी दिखने वाली 6000 की लबूबू डॉल तो मैं लेने से रही, पर हाँ ट्रेंड कर रही है तो एक बार तो मेरा मन हुआ। तो मीशो है ना यार, मीशो पे ये 600 की पड़ी, तो मैंने कहा यार एक बार ऑर्डर तो करके देखते हैं, पसंद आएगी नहीं आएगी बाद में देखेंगे, क्योंकि ऑब्वियसली इतनी एक्सपेक्टेशन नहीं थी। बट ट्रस्ट मी, ये एकदम ओरिजिनल की तरह है, इसकी पैकेजिंग भी एकदम ओरिजिनल प्रोडक्ट की तरह है, इतनी सही आई है, स्टफिंग इसकी इतनी बढ़िया है ना, एकदम उसकी तरह है। मतलब यार अगर मुझे इतनी अच्छी चीज़ 600 में मिलेगी तो मैं 6000 रुपये क्यों खर्च करूँगी, मैं 600 में ही लूँगी ना। इसका लिंक मैं आपको कमेंट में दे दूँगी, अगर आपको चाहिए तो मुझे कमेंट कर देना लिंक। और देखो इसकी स्टफिंग बहुत ज़्यादा अच्छी है, दिल खुश हो जाएगा भाई। मैंने इतनी अच्छी एक्सपेक्ट नहीं की थी, इसकी क्वालिटी मतलब लाजवाब है, फुल पैसा वसूल लबूबू डॉल है ये। ठीक है, लिंक के लिए कमेंट करना और मुझे फॉलो भी कर देना। ओके बाय।